आयशा जी आपके लिए एक शायरी है, ज़रा ध्यान से सुनिएगा ना। बड़े प्यार से लिखे हैं शायरी को जी। चलिए शायरी स्टार्ट करते हैं। घायल करके मुझे उसने पूछा कि घायल करके मुझे उसने पूछा, करोगे क्या फिर मोहब्बत मुझसे, कि करोगे क्या फिर मोहब्बत मुझसे। लहू लहू था दिल मेरा, कि लहू लहू था दिल मेरा, होठों ने कहा बेइंतहा,